रिएक्शन। तो मेरा नाम है मोहम्मद हमजा। मेरा नाम है मोहम्मद शाहनवाज। और आज जो हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं बहुत ही अच्छी होने वाली है। इंडिया की मोस्ट फेमस टिकटॉक स्टार जिनका नेम है जन्नत जुबाir। जी हाँ, तो आज हम उनका व्लॉग लेके एक दफ़ा फिर हाजिर हुए हैं। तो जो उनकी वीडियो का टाइटल है वो है रिंगटोन व्लॉग। तो बहुत ही अच्छा व्लॉग है। म्यूज़िक वीडियो के साथ साथ शूटिंग के साथ साथ मस्ती करती हुई भी दिखाई दी है। तो बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए बढ़ते हैं वीडियो की जानिब और वीडियो देखते हैं और साथ उस पर कमेंट करें। शूट करके वीडियो मुझे दे देना, मैं अपने ब्लॉग पे डाल दूंगा। वीडियो बनाओ फिर एडिट भी करो, फिर इसको दे दो, इसको डालेगा। अपने फोन लोकेशन का पीछे जो व्यू बहुत ही कमाल का है। बाइक भी बहुत प्यारी है ना, क्योंकि राइड देने वाला है। ये जो होती है ना बाइक टाइप जो है वैसी है। इस गाड़ी का नेम मुझे याद नहीं आ रहा, बहुत ही कमाल की गाड़ी क्योंकि मुझे बोला गया था कि मुझे लिपसिंग करनी है, तो मैं कल बहुत देर तक गाना याद कर रही थी। और आज पता नहीं क्या हो गया, मैंने पूरा लेफ्ट लगाने का ट्राई किया पर पूरा लेफ्ट पूरा राइट वाला। आवाज़ आ रही है? जी आ रही है। आवाज़ नहीं आ रही, इतना राइट राइट बोल रहे हैं, आवाज़ ही नहीं जा रही होगी। पीछे बहुत आवाज़ हो रही है ना। मेरे से ज़्यादा खर्चा आप हेयर के लिए हाथ को लग रहे हैं। बहुत हवा चल रही है, यहाँ पे बाल खराब हो जा रहे हैं। हाँ, तो मेरे ज़्यादा लंबे बाल हैं, तो मेरे से बात नहीं लग रहे हैं। छोटे बाल जल्दी छोटे बाल जल्दी खराब हो जाता है। तो मैं चोटी बांध के रखनी चाहिए ना। एनीवे, बहुत डस्ट है और रात में बार जा रहे हैं और बारिश होने वाली है, ऐसा आसार लग रहा है। क्योंकि मैं अपने एक भी वीडियो इसको नहीं दूँगी। उन्होंने साथ ही व्लॉग अपने शुरू कर लिया। बदला भी नहीं। हेलो जी, हेलो अभी दो best actress in the movie. Really thanks for coming to Punjab. Thanks a lot in advance. Ringtone coming soon. रिंगटोन का सारी तरह के बोल के चले भी गए। हाँ? बहुत अच्छा। ये तुम्हारा काम था तो ज़्यादा अच्छा करो। तुम्हारी पीछे शो हो रहा है। मेरे पास ये सिद्धार्थ की मम्मी है और ये जन्नत जुबैर। दोनों बच्चों के साथ सेट पे रही और नाज़रीन दिन भर सोती रही ये सोने के लिए आई थी और बोली भी तुम बच्चे का ध्यान रखो। सुन भी रही वो क्या बोल रही है आपके बारे में। बोल रही मैं दिन भर सेट पर सोती रही, दिन भर सो रही। किसी को चक्कर में आ जाती मुझे लाद के ले जाना पड़ता और मेरे इंतज़ार करेंगे तो किस और मैं कुछ खाऊंगी। क्या खाऊँ? आप बता दो। हाँ, चिकन बर्गर सबको साथ में चिकन बर्गर मंगवा रही है, कह रहे कोई साथ देगा और कि कोई और भी मंगवा ले। what about इसे कट कर दिया होगी, बहुत ज़्यादा ही बड़ा है। और पानी आ रहा है। जिंदगी में नहीं खा सकती मैं और लिख कह के रही भी दे इतना दी। बड़ा बर्गर है मैं जिंदगी में नहीं खा सकती। बाय बाय। ए खाने वाली हूँ मैं वो, ठीक। अब देखो जब जब तुम अंडा खाओगे तुमको तुम्हारी यही आदत। अरे सिद्धार्थ तंग कर रहा है। खाने वाली गाइस, सिद्धार्थ ने मुझे बहुत बुरी तरह डराया है अभी। मैंने बोला था कि हम कल किसी और होटल में थे और वो कॉन्फ्रेंस की रात में मुझे नहीं मिली।
सोएगा इतना डराने के बाद? कौन सोएगा? क्या पी रही है? हाँ, तो सिद्धार्थ जब मुंबई शिफ्ट हुआ था, उसका जो पहला घर था, सबसे पहला घर, उसके एक रूम में भूत था और हम लोग वहीं पर जाके रात को वीडियोस बनाते थे और वो भी भूत की बनाते थे। और एक बार वीडियो बनाने के बाद याद है क्या हुआ? हमारे मामा आए थे ना, अरे पूरे पर्दे और वही रूम में गए थे हम लोग, एक ग्रुप का दरवाजा। हाँ, और तब हम लोग मजाक ले रहे थे और हम वीडियो भी वो वाले कमरे में जाके कह रहा हूँ हॉन्टेड जो था वीडियोस टिकटॉक में आ रहे थे। वो डर रही है बोल ऐसा बहुत ये सब बात नहीं करेंगे। गुड मॉर्निंग। नए दिन का आज सेकंड डे शूट का और हम अभी वीडियोस बना रहे थे थोड़े इंस्टा के लिए और बड़ी मुश्किल हो रही है यहाँ पे वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि सबको बताना पड़ रहा है कि भाई आपको कैसे शूट करना है, क्या करना है। तो एक एक वीडियो के लिए हमें 20-25 मिनट जा रहा है सीरियसली, और सेट में बिल्कुल टाइम भी नहीं मिलता है बनाने का। तो मुझे अल्सर हो गया, तो मैं क्लियर बात नहीं कर सॉरी। स्केचिंग इतनी मजे की है ना। अरे वाह, किसने किया है? वाह, कमाल की स्केचिंग है ना। हाय गुड मॉर्निंग, इट्स माय ब्लॉग। नो, शी लुक्स लाइक मी। थोड़ा थोड़ा मुझे बहुत अच्छा लग रहा है तुम्हारी पेंटिंग देख के। पेंटिंग देख के बहुत अच्छा लग रहा है। काफी फनी है उसकी सिद्धार्थ की, है ना। और पीछे जो है वो स्नोकर बिलियर्ड वगैरह जो है ना, वो गेम खेल रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। हालांकि देखते हुए लग रहा है कि किसी को भी नहीं आती खेलनी। एक भी बॉल गया इनके बड़े बड़े प्लेयर, मुझे पूरा सिद्धार्थ का गया बॉल। अच्छा बॉल ऐसा लगा कि तेरे पास जा चुके हैं। उसको आती नहीं ना खेलनी, वो एक्शन करके दिखा रहा है। नहीं पर मुझे आता है। लेफ्ट हैंडेड है। सीधा इसको बताओ ना कैसे मारना। शॉट के लेंगे। ये देखो अरे देखो बस प्रूफ है जिसमें वो देखो, ये देखो। थैंक यू। वाह वाह, क्या बात है। हिडन टैलेंट आप सबके सामने आ चुका है। क्या कहना चाहिए? शिट, क्या कितना टाइम लगा? क्या गाँव? रैप्स हाँ,
रैप अच्छे किए उन्होंने। बोलिए क्या करके आ रही हैं? हम लोग बहुत रीटेक देते हैं। ये वही देख रहा है जिसने अभी वीडियो डाली है। दिखाओ चलो क्या डाला तुमने। रेडी होंगे वीडियो के लिए। उसको मम्मी के पास बना रहे हैं। यार उन दोनों के अलावा जो उनकी मम्मा है वो भी काफ़ी जो क्या है ना शुगर मेला और मजाक मस्ती वो भी बहुत कर रहे हैं ना। आपका शौर आप क्या किस रेडी सामने ले जा सकते हैं। ये मेरे घर की बालकनी है। हाँ जी हाँ ओके। ओके ठीक हाँ ये इधर से इनका शॉट है यार। बारिश हो गई, दिक्कत हो गई, नहीं बहुत ठंडी हो गई, बारिश हो गई। आगे घूमते हुए निकल रहे हैं घर छूट सकते हैं। मौसम बहुत खराब है, मुझे तो अभी इसका बहुत टेंशन हो रहा है। शूटिंग आई थिंक कंप्लीट हो गई है ना। कंफ्यूज बहुत नर्वस है जो पीछे। जो अपने फ़ोन में जब अंदर घुस रहे हैं जो अपना ब्लॉग बनाना भूल गए। कल एक ही वीडियो बनाया था सच में, एक ही बनाया था। और ये लंदन की टिकट कटाने वाला इंसान बोला ठीक है अब भी जाके मेरी टिकट कटा रहा हूँ। बता रहा हूँ यू से योर्स। चलो चलो ये देखो चलो चलो बचाएंगे। यस स्टार्ट करो। तुम स्टार्ट करो। लंदन में रहती है। लाइन क्या था, क्या लाइन था? सुनने में आया है लंदन में रहती है, अभी के अभी जाके पहले टिकट कटा। हाँ सर ये आपको पहचान हाँ तुरंत बताओ। छोटे करो आ जाओ। हाय हाय अगर हमारी फ्लाइट कुछ नहीं होगा। रुक मैं नाक के लगा दूंगा वहाँ के सारे चलो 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 चलो। क्या पिन करने को वगैरह। हाँ मुझे छोड़ के थोड़ी जा रही, मैं भी चल रही हूँ। तो इनका फाइनली जो शूट है वो खत्म हो गया तो अब ये Photo निकलने session लगे होता है। हैं वापसी के लिए। आप अपने मास्क के साथ फेमस हो चुकी हैं, ये मतलब नहीं मास्क आई थिंक ये एयरपोर्ट मास्क से और मतलब तो कुछ बोलेंगी हाय कर रही। ये देखो आंटी डोसा लेते हुए दिखाई गई। अच्छा तुम किसके साथ फेमस हो? डबल सिंह के साथ होगी।
आज की वीडियो। उम्मीद है आप सबको बहुत पसंद आई होगी। तो हमें जो इनका ब्लॉग था बहुत ही अच्छा लगा। इनका जो अपकमिंग आने वाला एल्बम है वो बहुत ही अच्छा होने वाला है और कमाल के होने वाला है। उनकी जो व्यू था वहाँ का तो बहुत ही कमाल का था, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। तो एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी कि जो सिद्धार्थ और जन्नत के अलावा जो उनकी मोम थी वो भी काफ़ी एक दूसरे के साथ ना जो मस्ती कर रहे थे, फनी थी, मजाक वगैरह कर रही थी। तो ये चीज़ बहुत अच्छी लगी। तो इंशाल्लाह फिर जल्दी एक नई